हेलो डियर स्टूडेंट, आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट एट होम एंड ऑल्सो कम्प्लीटिंग ऑल योर वर्क्स, असाइनमेंट्स एंड रीडिंग द चैप्टर्स वेल. टुडे वी विल डिस्कस द एक्सरसाइज पार्ट ऑफ चैप्टर नंबर 7, कंबशन. सो लेट्स स्टार्ट इट. फर्स्ट थिंग इज फिल इन द ब्लैंक्स वेयर अ गुड फ्यूल शुड हैव इट्स इग्निशन टेम्परेचर मोर देन द रूम टेम्परेचर. Burning of cow dung cake is an example of slow combustion. The innermost, okay, इसे ध्यान से लिखिएगा, innermost zone of a candle flame is the coldest. The non-luminous zone of a candle flame is the hottest part of the flame. During incomplete combustion of a fuel, CO gas is formed. जैसे कि मैंने आपको बताया था, Whenever there is complete combustion, जब completely combustion हो जाएगा तब carbon dioxide का formation होगा. But in case of incomplete combustion, carbon monoxide, it means CO gas will be released. Moving ahead, is true or false? Coal is an inflammable fuel. That is false. Because inflammable means something which cannot be burned. While we all know that coal can be easily burned, so this will be false. The outermost part of a candle flame contains unburned carbon particles. That is wrong. It's also false. The heat produced by burning completely 1 kilogram of fuel is known as efficiency of that fuel. You all know that is known as calorific value. So that is also false. All solid fuels have a higher calorific value than the liquid or gaseous fuel. आप जानते ही हैं कि wood की जो calorific value रहती है, that is lesser than the petrol, which is a gaseous fuel. So this will be also false. Sulfur dioxide gas produced during combustion of fossil fuel causes acid rain. That is true. Acid rain जो होती है, SO2 की इसमें काफी important role रहता है. So that option is true. Moving ahead, now come to tick the correct option. An example of a non-combustible substance is, it means something which cannot be combust or it could not be burnt up, that will be iron. A fuel start burning only when it is heated to. कोई भी फ्यूल तभी बर्न होना स्टार्ट करता है जब उसको उसके इग्निशन टेम्परेचर तक उसको बर्न अप कर दिया गया हो. देन द हाईएस्ट टेम्परेचर जोन ऑफ अ कैंडल फ्लेम इज द ब्लू जोन. ओके, जो हाईएस्ट टेम्परेचर का जो रहेगा डेट इज द ब्लू जोन. द अमाउंट ऑफ हीट प्रोड्यूस्ड ऑन कंप्लीट बर्निंग ऑफ 10 kg ऑफ अ गिवन फ्यूल इन प्योर ऑक्सीजन इक्वल्स एच किलो जूल. यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि जो हीट प्रोड्यूस हो रही है 10 kg के किसी फ्यूल को बर्न करने में, वो एच किलो जूल हो रही है, तो फिर इसकी क्लेरिफिक वैल्यू कितनी होनी चाहिए. सो यू ऑल नो द फॉर्मूला, एनर्जी प्रोड्यूस डिवाइडेड बाय द मास. व्हाट इट विल बी 0.1 एच किलो जूल पर kg. अंडरस्टूड? टोटल उसका जितना मास है जिसे बर्न किया गया एंड एनर्जी प्रोड्यूस जो हुई, दैट रेशियो विल बी नोन एज कैलोरीफिक वैल्यू. सो इट्स आंसर विल बी 0.1 एच किलो जूल पर kg. द फिफ्थ क्वेश्चन इज द गैस प्रोड्यूस ड्यू टू इनकम्प्लीट कम्बशन ऑफ कार्बन फ्यूल. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इट हैज बीन आस्क्ड इन अर्लियर फिल इन द ब्लैंक्स ऑल्सो. सो दैट आंसर विल बी कार्बन मोनोऑक्साइड विद सिंबल इज CO. Now the part D, define the term combustible material, give 2 examples of combustible material. So answer is, the material which can catch fire easily on heating in presence of air or oxygen, that is called combustible material. For example, water, petrol, matchstick. वो सारी चीज़ें जो कि जब presence of air और oxygen में जो easily fire को catch कर लेती हैं, हम कंबस्टिबल मटेरियल कहते हैं. एग्जांपल, पेपर, पेट्रोल, मैचस्टिक. सेकंड क्वेश्चन इज, स्टेट 3 कंडीशन दैट आर नीडेड फॉर कंबशन टू टेक प्लेस. तो व्हाट कैन बी दैट 3 कंडीशंस, एज दिस हैज बीन डिस्क्राइब्ड इन चैप्टर आल्सो.
The three necessary conditions for combustion are, there must be combustible material, जिस material को आप combust करने जा रहे हैं वो combustible रहना चाहिए, it means it must have the ability to catch fire. There is the continuous supply of air, आप सबको पता है कि in absence of oxygen, there will be no fire, so there it's required that continuous supply of air or oxygen. And third condition is, temperature of combustible material is higher than its ignition temperature. It means what? कि इसका जो ignition temperature होता है उससे higher उसका temperature होना चाहिए combustible material का, ताकि उसको हम easily burn कर सकें. So these will be the three condition, D part 1 and part 2. और अब हम लोग आगे questions की तरफ चलते हैं. The third question is, state the condition under which slow combustion of a material takes place. You all must know that what is slow combustion. That is the combustion, it occurs when there is insufficient supply of air. अगर air की supply रहती है, insufficient रहती है, मतलब जितनी satisfactory, जितनी sufficient उतना नहीं रहती है, that is known as slow combustion. तो इसके example में आप लिख सकते हैं, burning of wood or coal. That is known as incomplete, that is known as slow combustion because of incomplete or insufficient supply of air. Its example will be burning of wood or coal. Third, fourth question kya hai? Calorific value of a fuel. Isko aapko define karna hai. So answer will be, the amount of heat energy produced on complete burning of 1 kilogram of a fuel in pure oxygen or in air, that is known as calorific value of a fuel. Fifth question is, state any two characteristics of an ideal fuel. So here I have explained all the characteristics. You can write any two of your choice. So moving ahead, a good or ideal fuel should be cheap. It means इसका रेट बहुत हाई नहीं होना चाहिए, इट मस्ट बी चीप. बी रेडियली अवेलेबल, इट मीन्स कि वो इजीली आपको मार्केट में अवेलेबल हो सके. बी इजी टू ट्रांसपोर्ट, बी इजी टू स्टोर, मस्ट हैव अ हाई क्लेरिफिक वैल्यू, इट हैव अ लो इग्निशन टेम्परेचर बट नॉट बिलो द रूम टेम्परेचर. रूम टेम्परेचर से भी कम नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज इट कैन बी बर्न बाई इट सेल्फ. नॉट प्रोड्यूस्ड हार्मफुल गैस आफ्टर बर्निंग and undergo complete and controllable combustion. So these all are the characteristics which are required for ideal fuel. You can write any two of your choice. I have described all the characteristics which are required for ideal fuel. The next question is, why is water not used in controlling electrical fires? So it is asking ki agar शॉर्ट सर्किट या इन सभी चीज़ों से आग लगती है तो फिर उस कंडीशन में व्हाई डोंट वी यूज वाटर. सो आंसर विल बी, इफ द फायर इज कॉज्ड बाय एन इलेक्ट्रिक सब्सटेंस आर सम थ्रू इलेक्ट्रिसिटी, देन इट शुड नॉट बी एस्टिंग्विश्ड बाय पोरिंग वाटर. व्हाई? क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट दैट विल फ्लो थ्रू द वाटर. यू ऑल नो दैट वाटर इज अ गुड कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. So electric current will start flowing with water and it will give a severe electric shock which may prove fatal. जो कि और भी बुरी incident हो सकता है. So to avoid it, ऐसी सारी fire which are caused by presence of electricity, these all are always never used water we never use during this controlling this type of fire. Okay, so move ahead to the part E, which shows draw a diagram showing the different zones of a candle flame and also label the zone which contains unburnt vapors of wax, unburnt carbon particles. तो इसमें हम लोग को दो जोन को बताना है. यू ऑल नो कि जो अनबर्नड वेपर रहते वैक्स के वो इसके इनर मोस्ट जोन रहती है और अनबर्न जो कार्बन पार्टिकल रहते हैं वो इसकी मिडिल जोन रहती है. सो पहले हम ये आंसर लिखेंगे, इनर मोस्ट जोन एंड मिडिल जोन, एंड देन वी विल ड्रॉ दिस डायग्राम विच इज़ गिवन इन योर बुक ऑल्सो एंड यू कैन ड्रॉ इट फ्रॉम हियर टू. आप इस तरह से एक फ्लेम को बताएंगे और उसके डिफरेंट जोन्स को लेबल करेंगे. मूविंग अहेड, द सेकेंड क्वेश्चन इज E2, दैट इज क्लेरिफिक वैल्यू ऑफ वुड इज
18,000 किलो जूल पर केजी, हाउ मच ऑफ वुड इज रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस 3,06,000 किलो जूल ऑफ हीट एनर्जी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है कि अगर मास वुड का इतना है सो उसमें कितने किलो जूल एनर्जी जो रहेगी, अगर उसमें इतनी ज़्यादा किलो जूल एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है तो आपको मास ऑफ वुड जो रहेगा उसको उसकी क्लोरीफिक वैल्यू बताना रहेगी। तो अब यहाँ पे आपको ये फॉर्मूला अच्छे से पता होगा कि क्लोरीफिक वैल्यू इज इक्वल टू द हीट प्रोड्यूस बाय मास ऑफ वुड। तो हम इसी को पलट देंगे सो इट विल बी व्हाट, मास ऑफ वुड विल बी हीट प्रोड्यूस्ड बाय क्लोरीफिक वैल्यू। मैं आपको यहाँ पे क्लैरिफाई कर देती हूँ, एक मिनट। सी क्लैरिफिक वैल्यू हमारी क्या होती है, यू ऑल मस्ट नो डैट इज हीट प्रोड्यूस्ड, जितनी हीट रहती है वो डिवाइडेड बाय मास। ओके, तो अब इसने क्या पूछा, इसने पूछा है हमसे कि हीट प्रोड्यूस जो थी डैट हैज़ बीन गिवन, क्लैरिफिक वैल्यू क्या थी वो भी दी हुई है, तो हमें मास ऑफ वुड बताना है। तो अब हम यहाँ पे मास ऑफ वुड के लिए क्या करेंगे, इट कैन ईजली बी मेंटेन लाइक दिस कि इट विल बी गो देयर एंड दिस विल बी कम हियर, ये तो सिंपल मैथ्स आपको पता ही होगी। सो थ्रू इस दिस क्वेश्चन कैन कुड बी सॉल्व एंड द मास ऑफ वुड विल बी 20 kg, दैट विल बी द आंसर। मूविंग अहेड टू द थर्ड क्वेश्चन, वाई आर गैसियस फ्यूल कंसीडर बेटर दैन लिक्विड आर सॉलिड फ्यूल्स, तो क्यों कंसीडर किया जाता है। इट्स आंसर विल बी बिकॉज दे हैव लो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, दे हैव हाई क्लैरिफिक वैल्यू, दे प्रोड्यूस लीस्ट अमाउंट ऑफ हार्मफुल गैस, नो एस पार्टिकल्स लेफ्ट बिहाइंड आफ्टर इट्स बर्निंग, दे कैन बी ईजली इग्नाइटेड विथ अ स्मॉल स्पार्क एंड देयर रेट ऑफ कम्बोशन कैन बी ईजली कंट्रोल्ड। देन फोर्थ क्वेश्चन इज, वाई डू वी से डैट बर्निंग ऑफ फ्यूल कैन कॉज हेल्थ हैजर्ड्स। हेल्थ हैजर्ड्स मीन्स वॉट, द थिंग्स विच मेक विच डिस्ट्रॉय अवर हेल्थ, दैट इज नोन एज हेल्थ हैजर्ड्स। सो क्यों हम कहते हैं कि बर्निंग ऑफ फ्यूल जो रहती है वो हेल्थ हैजर्ड करती है। इट्स आंसर विल बी, अब इसके आंसर के लिए हम क्या करेंगे, वी विल मेक कॉलम्स कि हर कोई भी आइडेंटिटी जो है या फिर हमारी एनवायरनमेंट जो है इस पर क्या हार्मफुल इफेक्ट पड़ रहा है इसको हम अलग से लेवल करेंगे। तो वी विल मेक द हेडिंग एनवायरनमेंट, देन वी विल से बर्निंग ऑफ फ्यूल कॉजेज व्हाट, ग्लोबल वार्मिंग, क्योंकि इससे क्या होती है CO2 रिलीज होती है। मैंने इसको काफ़ी एक्सप्लेन वे में लिखा है ताकि आप लोगों को चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी। एयर पोल्यूशन क्यों है, बाय रिलीजिंग अनबर्ड कार्बन पार्टिकल्स। एसिड रेन क्यों हो रही है, बाय रिलीजिंग SO2 एंड NO2। ये सारे हेल्थ हैजर्ड्स हैं और उसके रीजन भी यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। देन ह्यूमन बीइंग एंड एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग को क्या नुकसान करता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम आर इवन डेट ड्यू टू रिलीज पॉइजनस CO। आपने देखा होगा कि बहुत लोग क्या करते हैं अपने कमरे में ठंडियों के टाइम में अंगीठी जलाते हैं और फिर धीरे धीरे वहाँ पर सफोकेशन होने लग जाता है। क्यों, क्योंकि वुड का जो कंबशन रहता है डेट इज़ इनकम्प्लीट कंबशन और वहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, और अगर कोई और एयर पैसेज नहीं है तो फिर कई बार वहाँ पे दम घुटने की वजह से लोगों की डेथ भी हो जाती है। तो आप लोग इस चीज़ के लिए काफ़ी कॉन्शियस रहिएगा एंड अपने कमरे में जो अंगीठी वगैरह जाने वाला है वो ऐसा कभी नहीं कीजिए, और अगर ऐसा किया भी जा रहा है तो हमेशा कोई विंडो या डोर को ओपन रखिए ताकि एयर ईजिली फ्लो होती रहे रूम में। देन स्मॉग भी फॉर्म्ड होती है विच इज़ ऑल्सो अ हेल्थ हैजर्ड फॉर ह्यूमन बींग एंड एनिमल्स। फॉर प्लांट्स इट कॉजेज लीफ ड्रॉपिंग, मतलब जो लीफ रहती है वो ईजली बेंट हो जाती है, वो ढंग से उसमें डेवलपमेंट नहीं हो पाता है ड्यू टू रिलीज ऑफ CO। रिटार्डेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी, मतलब फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी जो है वो ईजली वर्क नहीं कर पाएगी, रिटार्डेशन मतलब उसमें इसकी रेट बहुत लो हो जाएगी, एसिड रेट बाय रिलीजिंग SO2 NO2। इसके बाद मैंने कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स भी लिखे हैं विच आर रिक्वायर्ड, जैसे कि ये वन टाइप जो क्वेश्चन रहते हैं, वन मार्क के क्वेश्चन रहते हैं उनमें आ सकता है, एंड दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फॉर द चैप्टर। इसे आप ध्यान से अपनी कॉपी मेंशन कर लीजिएगा। इनकम्प्लीट कम्बशन ऑफ फ्यूल रिलीजेज, क्या होता है अगर इनकम्प्लीट कम्बशन हुआ तो, डेट इज कार्बन मोनोऑक्साइड एंड सूट, ये दो चीज़ें बनेंगी जब इनकम्प्लीट कम्बशन होगा। जो यहाँ पे नोट करके फिर फोर पॉइंट लिखें, ये आपके क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर नहीं है, ये मैं आपको अलग से एक्सप्लेन कर रही हूँ, दीज आर इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ द चैप्टर। कंप्लीट कंबशन ऑफ फ्यूल रिलीजेज व्हाट,
CO2. Combustion of coal and diesel releases what? SO2. And combustion of petrol or gasoline releases nitrogen dioxide, that is NO2. मूविंग अहेड वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन में जो फर्स्ट क्वेश्चन है आप दैट्स आंसर विल बी हेल्पफुल एंड केयरिंग एंड फॉर द सेकेंड जो थ्री इम्पॉर्टेंट नेसेसरी जो कंडीशंस पूछी गई हैं दैट आंसर विल बी हीट ऑक्सीजन एंड फ्यूल दीज ऑल आर वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर बर्निंग एंड कंटिन्यूस सस्टेनिंग ऑफ फ्यूल क्योंकि पहले तो वहाँ फ्यूल होना चाहिए विच इज यूज टू बी बर्न then there will be the continuous supply of air then there must be the heat ignition temperature जो कि उसको start करे और continue रखे combustion process को so I think that this will be helpful for you to complete the all exercise of chapter number 7 if any confusion remain you can ask me anytime okay take care a lot stay home stay well and also subscribe to my channel take care a lot bye